नमस्कार। जस पटियाला शाही किचन में आपका स्वागत है। आज हमने बनाया है गुड़ पाक। गुड़ पाक जो कि सर्दियों में खाया जाता है। सर्दी में खांसी जुकाम गला खराब, इससे बचने के लिए हम इसे खाते हैं। आप अगर रात को ये एक लड्डू आप गरम दूध के साथ उसमें हल्दी डाल के इसे खाते हो तो आपको सारी सर्दी खांसी जुकाम आपको छू भी नहीं पाएगा। और जो बच्चे ज़्यादा टॉफ़ीज़ खाते हैं तो उन्हें हम इस प्रकार से बना के इसके शेप देके हम इसे रैप करके तो बच्चों को हम दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमने इस हेल्दी गुड़ पाक को कैसे बनाया है। गुड़ पाक बनाने के लिए मैंने जो ड्राई फ्रूट्स लिए हैं वो 30 ग्राम है। ये मैंने लिए हैं अखरोट, ये बादाम और काजू, ये है पीनट्स। ये मैंने इन सबको ड्राई रोस्ट करूँगी। पीनट्स को मैं ड्राई रोस्ट नहीं करूँगी क्योंकि मैंने इसे जो मूंगफली भुनी हुई होती है उसमें से निकाला है। तो गैस की फ्लेम को मैंने कर दिया है ऑन और इसे मैंने लो पे कर दिया है। गैस की फ्लेम को हमने हाई पे नहीं करना। ये सभी चीज़ें मैं इसमें इकट्ठे ही डाल दूँगी। अब इन्हें मैंने 2 मिनट के लिए चला लिए तो काफ़ी ये रोस्ट हो चुके हैं। अब गैस की फ्लेम को मैंने कर दिया है बंद। तो इन्हें हम पैन से निकालते हैं क्योंकि पैन बहुत गर्म है। तो इसी गर्म पैन में मैंने 2 चम्मच डाले हैं सौंफ के और 1 चम्मच है ये खसखस यानी कि पॉपी सीड्स और ये 2 चम्मच है डेसिकेटेड कोकोनट और ये 2 चम्मच हैं तिल के। इसे ड्राई रोस्ट कर रहे हैं। ये हमने गैस ऑफ है। ये देखिए ये पैन हमारा गर्म है, हम उसी में ही इन्हें रोस्ट कर रहे हैं। तो अब हम इन्हें निकालते हैं। अब मैंने इन सभी चीज़ों को किचन टॉवल पे के ऊपर रख लिया है। तो अब हम इन्हें क्रश करेंगे थोड़ा सा इस प्रकार करके। हमने इसे मिक्सी में नहीं पीसना, इनका पाउडर नहीं बनाना। ये आप देख सकते हो कि मैंने किस प्रकार से बेलन की सहायता से इसे क्रश कर लिया है। प्लीज़ आप इन्हें क्रश प्लास्टिक की शीट में डालकर मत कीजिएगा, आप इसे किचन टॉवल के ऊपर ही कीजिएगा। अदरवाइज़ जो प्लास्टिक के जो कुछ पार्ट्स हैं वो इनके ऊपर लग भी सकते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हैं। हम हेल्दी बना रहे हैं डिश जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेगी। अगर हम प्लास्टिक की शीट में डाल देंगे वो हमें उल्टा नुकसान ही करेगी। गूंद ली है हमने 1 चम्मच, ये बारीक वाली गूंद है। तो इसे भी हम इस प्रकार से क्रश करेंगे। अब मैंने ये गुड़ लिया है, ये 370 ग्राम है। तो इसे भी मैं बेलन की सहायता से तोड़ लूँगी। अगर आप गुड़ को इस प्रकार से क्रश नहीं करोगे तो ये पकने में ज़्यादा टाइम लगेगा और ये हार्ड भी हो जाएगा। तो इसलिए हमें इसे इस प्रकार से क्रश करना होता है। अगर आप गुड़ की जगह पे जैगरी पाउडर भी लेना चाहते हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। हमने गैस की फ्लेम को कर दिया है ऑन और इसे लो पे कर देंगे। हम इसमें डाल रहे हैं 2 चम्मच भर के देसी घी के। इसमें डाल देंगे गुड़ जो हमने क्रश करके रखा है। ये सारा प्रोसेस अब हमने लो फ्लेम के ऊपर ही करना है। गैस की फ्लेम को हमने बिल्कुल भी ना तो मीडियम पे करना है और ना ही हाई पे करना है। अब आप देख सकते हो कि लो फ्लेम के ऊपर ही गुड़ कितनी अच्छी तरह से मेल्ट हो रहा है। तो हम इसे लगातार हिलाते जाएंगे। गुड़ जो है वो मेल्ट हो चुका है और इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये गोंद जो हमने क्रश करके रखी थी। ये गोंद भी इसमें पक जाएगी। गुड़ के ऊपर जो है वो झाग आनी शुरू हो गई है। इसका मतलब है कि गुड़ ये अच्छी तरह से पक चुका है और जो गोंद भी थी इसमें वो भी अच्छी तरह से पक चुकी है। तो अब हम इस स्टेज पे गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। तो अब ऑफ करके हम सभी चीज़ें इसमें डालनी शुरू करेंगे। जो हमने क्रश करके रखे थे ड्राई फ्रूट हमने इसमें डाल दिए। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हमने इसे गैस से नीचे उतार दिया तो अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करना शुरू करेंगे। तो इसमें हमने 10-12 जो काली मिर्ची हैं उन्हें भी क्रश करके डाला है। इसे पीसा नहीं है, क्रश करके डालने से जो इनका टेस्ट है मुंह में बहुत अच्छा आता है। 1/4 चम्मच हम इसमें डाल रहे हैं छोटी इलायची और हम 1 चम्मच इसमें डाल रहे हैं सौंठ का पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर।
तो इसे अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स। ये देख रहे हो जैसे जैसे ये ठंडा हो रहा है तो ये इकट्ठा होना शुरू हो गया है। तो हमने ये एक सिलिकॉन मोल्ड लिया है, तो इसमें हम डालना शुरू करते हैं कि कई बार बच्चे जो हैं नहीं खाते ऐसी चीज़ें, तो हम इस स्टाइल से अगर हम बनाएंगे तो वो अच्छी तरह से इन्हें खाएंगे। ये मैंने एक स्पून लिया तो इसके पीछे मैंने लगा दिया है देसी घी, तो इससे हम इस प्रकार सेट करेंगे इन्हें। तो रखते हैं एक साइड पे। आप इसके लड्डू भी बना सकते हो कि एक गिलास आप दूध का पी के उसके साथ आप लड्डू खा सकते हो रात को। आप इसे कोई भी शेप दे सकते हो। ये सारा प्रोसेस आपको तभी करना है जब ये मिक्सचर जो है हल्का सा गर्म हो। ये आप देख सकते हो कि मैंने गुड़ पाक के एक तो चक्की बनाई है और एक मैंने छोटे छोटे ये लड्डू बनाए हैं। और जो सिलिकॉन में मैंने ये बनाया था ना बच्चों के लिए टॉफीज टाइप, ये देखिए आप, ये भी बन के तैयार है। ये आप किसी भी रैप में इसे रैप करके बच्चों के लिए आप इसके टॉफीज भी बना सकते हो। ये बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुए हैं। गुड़ जो है तो वैसे भी गले को साफ करता है और खाना खाने के बाद अगर हम थोड़ा सा गुड़ खाते हैं तो उससे हमारा खून भी साफ होता है। और आप इस सर्दी में इसे बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। आप मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।